एक दिन टीचर ने क्लास में बच्चों से पूछा, बच्चों बताओ आप में से कौन सुबह टाइम पर उठता है। टीचर ने सीमा से कहा, सीमा तुम बताओ क्या तुम रोज उठ जाती हो। सीमा बोली, टीचर जी मैं तो रोज अलार्म लगाती हूँ। टीचर हंसकर बोली, अलार्म तो सब लगाते हैं लेकिन उठती कब हो। फिर टीचर ने अजय से पूछा, अजय तुम तो बहुत लेट आते हो, बताओ तुम क्यों नहीं उठते। अजय बोला, टीचर जी मैं तो अलार्म बंद करके फिर से सपने पूरे करने लग जाता हूँ। अब टीचर ने रोहन से कहा, रोहन तुम बताओ तुम तो जल्दी उठते होगे। रोहन बोला, जी टीचर मैं तो अलार्म बजते ही उठ जाता हूँ, बस बिस्तर से बाहर नहीं आता। अब टीचर ने रोहित से पूछा, रोहित तुम बताओ तुम कितनी देर में उठते हो। रोहित ने क्या बोला सुनकर आप हंसते हंसते लोटपोट हो जाओगे, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा चैलेंज है। आज सेलिब्रिटीज को नहीं अपनी माँ के लिए लाइक और सब्सक्राइब करके दिखाओ और कमेंट में आंख बंद करके माँ लिखो। जिसने लिखा उसके मम्मी पापा 100 साल जिएंगे। फिर रोहित बोला, टीचर जी मैं तो तब उठता हूँ जब मम्मी दूसरी बार चप्पल लेकर कमरे में आती हैं।